ये क्या गजब ट्रैक्टर है। वाह जल्दी से भरो। मान्य कोने की तू बस रहने दो। क्या प्यारा चल रहा है हमारा ट्रैक्टर। ओ ये धीरे धीरे चलो वरना वार गांड फूटी जाएगी। यार मत करे वो खोल जोड़े बार ट्रॉली खुल जाएगी। मोटे खड़ू तू लेकर लिया चल जो इंडे पागी साड़ी प्यागड़ी धीरे धीरे को चलाने आ रही था। जल्दी से खाली करो।